बाप रे कितनी गर्मी है, इस पत्ते का ही पंखा बना लेता हूँ। अरे ये क्या बुढ़िया, ये देख मेरा नया वाला पंखा, ये ले। अच्छा है, थोड़ा मुझे भी देना। अरे हट बुढ़िया, ये तेरी औकात से बाहर है। अरे भगवान, पंखा चाहिए तो मुझे बोलना चाहिए था ना, मैं अभी बनाता हूँ। क्या करे दोस्तों, गर्मी चल रहा है और मेरी पत्नी के पास हवा खाने के लिए कोई पंखा भी नहीं है। ये लकड़ी मैंने अपनी पोते के खिलौना बनाने के लिए बसा कर रखा था, लेकिन मेरी पत्नी बहुत ही रो रही है तो उसके लिए पंखा बनाना ही पड़ेगा। चलो अब मैं जल्दी पंखा बना लेता हूँ। दोस्तों जब तक मैं पंखा बनाता हूँ आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना। ये देखो दोस्तों, बन गया पंखा। हे भगवान, रो क्यों रही हो? ये लो, बना लिया मैंने पंखा।